सदगुरु की साजी नवाजी। गुरु प्यारी सात संगत जी, बड़े ही प्रेम और सत्कार से बोलिए धन्यवाद जी। प्यारी सात संगत जी, आज का टॉपिक है निरंकार से डरिए। अगर हम निरंकार से डरेंगे ना तो सही काम करेंगे। हम कभी कोई गलत काम नहीं करेंगे क्योंकि हमें एहसास होगा कि निरंकार प्रभु हमें देख रहे हैं। इसलिए हमेशा निरंकार के एहसास में रहना चाहिए। परमात्मा से हमें सामने डरना चाहिए। हमारी लाइफ में जो जो भी हो रहा है ना, सब निरंकार की इच्छा है। जो जो निरंकार चाहते हैं वही वही होता जाता है। आदमी भ्रम में रहता है कि मैंने किया है। हमारे कर्मों के मुताबिक निरंकार प्रभु हमें घुमाते हैं। एक श्लोक है भगवद गीता के 18वें अध्याय में, ईश्वर सर्वभूतानां हृदय से अर्जुन तिष्ठति भ्राम्यनि सर्वभूतानां यंत्रवहान माया। कि ईश्वर सबके अंदर विराजमान है और सबको उनके कर्मों के अनुसार घुमाते रहते हैं। तो हमारा जीवन हमारे कर्मों का खेल है और सुख दुख हमारे कर्मों का हेर फेर है। कर्मों के फल से कोई नहीं बच सकता, इसलिए हर कर्म अनासक्त अकर्ता भाव से करना चाहिए। सब कुछ प्रभु ने दिया है, ये भाव मन में रहे। सब प्रभु कर रहे हैं, ये भाव मन में रहे। तो भक्त हर काम का क्रेडिट भगवान को देते हैं। और जब हम सत्संग सेवा और सिमरन करते हैं तो हमारे जीवन में जमा होता है पुण्य। सत्संग सेवा सिमरन पुण्य कर्म है, दिव्य निर्मल अलौकिक कर्म है। सेवा सत्संग सिमरन करने से मनुष्य के मन में निरंकार प्रभु बैठ जाते हैं। इसलिए जितना सत्संग करें, सेवा करें, सुमरन करें, जितना ज़्यादा हो सके उतना करें। जब सत्संग में जाते हैं तो हम परमात्मा की इच्छा में जीना शुरू कर देते हैं। जब तक हम सत्संग नहीं करते हैं तो हमारी इच्छा रहती है और इच्छा हमें परेशान करती है। परमात्मा का भय हमें रहता नहीं है, हम परमात्मा से नहीं डरते। लेकिन जब ज्ञान होता है कि परमात्मा तो हमारे अंग संग सामने है तो एक डर हो जाता है। निरंकार के भय में रहता जो जन इसको जानकर कई हृदय कर्म का तो साक्षी इसको मानकर। तो परमात्मा की इच्छा, परमात्मा वो नहीं देते जो हमें अच्छा लगता है। परमात्मा वो देते हैं जो हमारे लिए अच्छा होता है। और सबसे बड़ी बात है कि भगवान के यहाँ देर है अंधेर नहीं है। हमें सब्र करना चाहिए। सबके किए हुए अच्छे बुरे कर्मों का हिसाब किताब होता है। तो हमने हमेशा अच्छे कर्म करना है, क्योंकि भगवान के यहाँ सब कर्मों का, हर इंसान के कर्मों का लेखा जोखा है। और जो मनुष्य के अपने जो कर्म होते हैं ना, कर्म कभी पीछा नहीं छोड़ते। आदमी अपने कर्मों से पीछा नहीं छुड़ा सकता। कर्म हमेशा पीछा करते हैं। जहाँ जाएंगे वहीं तो निरंकार है। तो हमेशा निरंकार के डर में रहना चाहिए। निरंकार से डरेंगे तभी हम अच्छा काम कर पाएंगे, नेक काम कर पाएंगे, सही काम करेंगे। जर्रे जर्रे में निरंकार की नज़र है। निरंकार की नज़र से कोई नहीं बच सकता। लोगों को लगता है कि हमें कोई देख नहीं रहा है। हमारे की एक कर्मों की पूरी रिकॉर्डिंग चल रही है, पूरी पिक्चर बन रही है। जैसे हम फिल्म देखते हैं ना, पिक्चर 3 घंटे की, उसकी पूरी शूटिंग रिकॉर्डिंग होती है। ऐसे हमारी पूरी लाइफ की शूटिंग रिकॉर्डिंग हो रही है, लेकिन हमें पता नहीं है। हमको लगता है कुछ नहीं, कोई नहीं देख रहा है, लेकिन हमारे पल पल की रिकॉर्डिंग हो रही है। हम जो कर रहे हैं सब भगवान को पता है। भगवान अंतर्यामी है, सब जानते हैं। लेकिन जो निरंकार से नहीं डरते, मनमानी करते हैं, जुल्म करते हैं, अत्याचार करते हैं, अधर्म करते हैं, पाप करते हैं ना, एक दिन उन पर कहर बरसता है। निरंकार की लाठी में आवाज़ नहीं होती। हम देखें जितने अत्याचारी जुल्मी थे इस संसार में, सबका हम जीवन देखें। हरणाकश्यप, रावण, कंस, दुर्योधन, जितने भी जुल्मी पापी थे ना, अत्याचारी अधर्मी, सबका हिसाब किताब निरंकार ने किया। इसलिए हमेशा निरंकार से डरना चाहिए। निरंकार के भय में हर काम करना चाहिए कि प्रभु हमें देख रहे हैं। निरंकार के भय में रहता जो जन इसको जानकर कई हृदय कर्मों करता साक्षी इसको मानकर। सत्संगत जी, प्यार से बोलिए धन निरंकार जी।